हाय फ्रेंड्स, तो आज हम लोग हॉट व्हील कार की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी जरूर दबाइए। तो आज ये इस कार को हम लोग आज इस कार की हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आइए देखते हैं। बढ़िया है हॉट व्हील्स का आपके बच्चों के लिए बहुत अच्छी टॉय है। एक तरह से कहा जाए तो आपके बच्चों को बहुत अच्छी लगेगी। और ये फुल मेटल की है, देखिए फुल मेटल कार। देखने से ही इसका मॉडल बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ये फुल बैक पुश वाली नहीं है। तो ये बहुत अच्छा मॉडल है, इसका हॉट व्हील कार का नंबर 1 मॉडल है। तो थैंक यू गाइस। आज की वीडियो यही ख़त्म करते हैं। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं बता दूँ, इस कार की कॉस्ट होती है 99 रुपीज़ और ये आपको हर किसी टॉय स्टोर पे मिल जाएगी कम रेट पे। और अगर आप फ्लिपकार्ट पे ऑर्डर करें तो आपको ये खाली 80 रुपीज़ की मिलेगी, साथ ही साथ कैशबैक 20 रुपीज़ का। थैंक यू गाइस।